अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त से, क्योंकि पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो हमको मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह कुल टोटल 6-7 बकरियाँ माशाल्लाह राइट वाली वीडियो बना रहे हैं। जिस भाई को जो बकरी पसंद आएगी इंशाल्लाह रब्ता करेगा, इंशाल्लाह मिल जाएगी। लालागते वाला जो बकरी एक पहले नंबर दे, ये माशाल्लाह भी पहले नंबर पर दिखा रहे हैं। चेक है यार, ये पहले नंबर पे इसकी लंबाई देखें माशाल्लाह, हाइट देखें, वेट देखें और इसका माशाल्लाह नकोड़ा आप देखें, बिल्कुल बहुत ही प्यारी चीज़ है। और क्वालिटी देखें माशाल्लाह, ये पहले नंबर पे आ रही है 35,000 की माशाल्लाह, बहुत ही अच्छी क्वालिटी है इसकी। और ये दूसरे नंबर पे आ रही है माशाल्लाह, ये 22,000 की है, छोड़ दोन दिए दो। और ये तीसरे नंबर पे आ रही है माशाल्लाह, ये क्वालिटी इसकी चेक करें, लंबाई, हाइट, वेट। और ये 28,000 की है तीसरे नंबर पे, तो रखते हैं माशाल्लाह। और ये चौथे नंबर पे आ रही है गब्बन है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है बिल्कुल, ये देखें क्वालिटी आप चेक करें बिल्कुल। और ये फाइनल प्राइस 33 में होगी, छोड़ चौथे नंबर पे पनी पीछे का। और यार ये 5वें नंबर पे, और ये 5वें नंबर पे, ये चीज़ देखें क्वालिटी माशाल्लाह, 27,000 की है फाइनल, छोड़ माशाल्लाह 27,000 की। और ये छठे नंबर पे आ रही है, इसकी क्वालिटी आप चेक करें, ये फाइनल 23,000 की मिलेगी, छोड़। और ये 7वें नंबर पे बड़ी बकरी माशाल्लाह फुल साइज़ है, बहुत ही अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके है। और ये चीज़ आप चेक करें क्वालिटी माशाल्लाह इसकी बहुत अच्छी क्वालिटी है, लंबाई, हाइट, वेल बिल्कुल ओके माशाल्लाह, तो रखते ज़रा। और ये फाइनल प्राइस 28,000 में मिलेगी, 28,000 की मिलेगी माशाल्लाह 7वें नंबर पे।